हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। और आप सभी के पास, जिन भाइयों के पास भी ये यामा का नेचुरल साउंड रिसीवर नेटवर्क रिसीवर है R303, उनके एक समस्या इस रिसीवर में आती है और मेरे लिए भी बहुत पहले ये समस्या आती रही है। ये जो लाइट है, स्टैंड बाई लाइट पावर के वाली, ये स्टार्ट करने पर ये इस टाइप से ब्लिंक करती है और उससे ये सेट स्टार्ट नहीं हो पाता है ये, और इस प्रकार से बंद हो जाती है। इसको मैं पहले सर्विस सेंटर पे भी सुधराने ले गया, परंतु उनने सुधार तो दी, लेकिन फिर से ये समस्या मेरे साथ आ गई है। इसको ठीक करने के लिए हमें कुछ स्टेप फॉलो करनी पड़ेगी, उससे ये ठीक हो जाएगी। सबसे पहले हमें इसको दबाना रहेगा। क्या है ये? प्रीसेट और बेस प्रीसेट का माइनस और बेस का प्लस, इन दोनों को दबा करके, और यदि हम चलाएंगे अगर, तो ये काम करने लगेगी। देखिए, इसको प्रेस कर लिया और पावर के बटन को, ये हो गया। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप इस प्रकार की जो समस्या आ रही है उसे दूर कर सकते हैं। ओके गाइड, धन्यवाद।